नमस्कार। तो आज आ गए हैं माइनक्राफ्ट में और हमारी स्टार्टिंग होती है मरने से। ये है सबसे कठिन मटेरियल। ये इसमें वो बोट टैकी रुका कूद के और वो अभी नीचे पड़ी मिलेगी। चलो नहीं, ओ एक मिनट, ये है। मैं सोचा कि कहाँ गई। नहीं हुई। गाइस, मेरे को ना माइनक्राफ्ट में अपना जितना भी प्रो समझ लो, लेकिन मैं एक चीज़ में बिल्कुल नहीं आती मेरे को, वो है रेडस्टोन बिल्ड्स। रेडस्टोन में उनमें मैं बिल्कुल नूब हूँ। कुछ नहीं आता मेरे को इसमें, ज़्यादा कुछ नहीं आता। बस ये आता है कि उसे घुमाते कैसे है रिपीटर को। यार क्या हो रहा है ये? चलो एक काम करते हैं। लगता नहीं होगी। That's the game। सिंगल क्लिक करनी होती है, आप समझ आया। कितना मतलब 100 रोटेशन ले लियो। 100 रोटेशन देखो। अब इन्वेंटरी में रखते हैं। हो जाती लेकिन हुई नहीं। नहीं, मैं ना निकाल तो लेता हूँ लेकिन ना लगती नहीं है। देखो भाई मेरी लापरवाही, ये सबसे घटिया लगता है। ओए पीछे रह। हो गई। मैं ना थोड़ा सा लेट हो गया अभी। ये क्या था? वाटर बकेट दिखी नहीं, वो मैंने वाटर बकेट ट्रिक कर ली। मैंने इतनी जल्दी क्लिक करा क्या? What the hell? ऐसा ऐसे घूम घूम कर गिरूंगा और अरे निकली नहीं थी। इसे इन्वेंटरी में रखो। मार समझ है, मार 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 मार। गिर गया वापस। मेरे को कैसे? एक काम करते हैं, अब इन्हें खींच सकते हैं। बस ये लग जाए, नहीं लगेगा शायद से।
लग गया। करवा ली बेइज्जती, अपने पानी खो दिया अपना। यहाँ पर हम देखते हैं चलो थोड़ी सी ना ब्रीदिंग की प्रैक्टिस करते हैं। और इधर हम अपनी वाइन वाली ट्रिक करेंगे। क्या ये सब था मजेदार और अब था क्लचार। राम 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 मैंने इतना मस्त करा गाइस, मैंने वोट करने की कोशिश करी है। बहुत जलाएगी। देखा आपने पानी लगा। मैंने आपसे कहा ये देखो मेरा हाथ में ये था और फिर भी पानी लग गया। देखा आपने? नहीं, यस, मुझे लग जा। अब मैंने बंद कर दिया इसे। तो माइनक्राफ्ट का लॉजिक टूट रहा ही नहीं है, इससे टूटेगा। हाँ? वापस लगा दी मैंने। तो गाइस मैंने हार मान ली। चलो अब अपने ऊपर आने की प्रैक्टिस यहाँ से होगी। तो गाइस वीडियो के लिए इतना काफ़ी। आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन क्लिक कर देना, आपको आने वाली हर वीडियो की जानकारी मिले। जय श्री राम।